खांसी का रूहानी इलाज है। 3 मरतबा, ओनली 3 टाइम्स, अव्वल और आखिर 3 बार दुरूद पाक के साथ आप सूरतुल फातिहा, सुभान अल्लाह, सूरतुल फातिहा, सूरतुद दुआ, सूरतुल शिफा, सूरतुल शाफिया, ये सारे के सारे सूरह फातिहा के नाम हैं। आप सिर्फ 3 मरतबा सूरतुल फातिहा अल-हम्द शरीफ पढ़कर पानी पर दम करके पिएँ, इंशाअल्लाहुल करीम आपकी खांसी भी ठीक हो जाएगी, गला भी आपका ठीक हो जाएगा। मगर हाँ, ठंडे ठंडे मशरूबात, मुरग़्ग़न ग़िज़ाएँ और ऐसी ग़िज़ाएँ कि जिससे गला ख़राब हो, इसी तरह बेकरी आइटम्स हो गए, चिप्स वगैरह हो गई और तरी वाले जो सालन वगैरह होते हैं, इन चीज़ों से भी बचने की कोशिश कीजिए।